यह है दुनिया की सबसे खतरनाक मछलियां, जिन्हें आपको भी एक बार तो जरूर देखना चाहिए। और लास्ट वाली मछली को देखकर तो आपकी भी रूह कांप उठेगी। नंबर 3, पिराना। यह मछली दिखने में जितनी छोटी दिखती है, लेकिन उससे कई गुना ज्यादा खतरनाक होती है। इस मछली का जबड़ा इतना ताकतवर होता है कि चुटकियों में किसी भी चीज के 2 टुकड़े कर देती है। यह हमेशा झुंड में रहना पसंद करती है और बड़े से बड़े शिकार को कुछ ही मिनटों में साफ कर देती है। नंबर 2, बैराकूडा। इस मछली को समुद्र की मिसाइल भी कहा जाता है, क्योंकि यह अपने नुकीले और खूंखार दांतों से शिकार पर 40 किमी घंटे की रफ्तार से हमला करती है, जो शिकार को संभलने तक का मौका नहीं देती और एक ही बार में शिकार को चीर-फाड़ कर देती है। अब नंबर 1 को देखने से पहले, अगर आप भी एक खूंखार मछली नहीं हो बल्कि एक अच्छे इंसान हो, तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 1, इलेक्ट्रिक ईल। इस मछली का नाम आपने जरूर सुना होगा। इस मछली को दुनिया की सबसे खतरनाक मछली माना जाता है।